ये देखो दोस्तों, कौन है मेरे साथ। मेरे साथ साथ रहते हैं ये लोग, मेरी जान नहीं छोड़ते। देख लो, ये मेरी जान नहीं छोड़ते, मेरी चेकिंग करती है। ये किट्टू की मम्मी है, देख लो, मेरी बेटी की मम्मी है। आए मेरी बच्ची, बेटी। ओए, इसका नाम बेटी है, देखो कैसे सुनती है। हाँ, चेकिंग कर रही है, चेकिंग कर ली है, मम्मा की चेकिंग कर ली है। हाँ, खुश हो रही है। मैं आ जाती हूँ ना घर, तो ये लोग खुश हो जाते हैं। पता है, इनको ना एक सपोर्ट मिलता है कि हाँ हमारा कोई है। इतना होना भी बहुत ज़रूरी है लाइफ में कि आपका कोई है। ये जीने के लिए काफ़ी है। ये एक जो प्रॉब्लम है ना कि हम अकेले हैं, तो ये अकेलापन दूर करने के लिए आप किसी को अपनाओ या किसी के बन जाओ या किसी को अपना बना लो। और अगर आपको सुकून चाहिए तो आप इनको प्यार करो। हमारा कोई है, हमारा कोई इंतज़ार कर रहा है। ये हमारा इंतज़ार कर रहे होते हैं, तो हमें इसीलिए जल्दी जल्दी घर आना होता है अपनी ड्यूटी से, है ना। हमें ड्यूटी से जल्दी घर क्यों आना है? अपने बच्चों के लिए। हमारे बच्चे कौन हैं? हमारे बच्चे स्ट्रीट डॉग हैं, स्ट्रे डॉग हैं, ब्रांडेड बच्चे हैं। इनके लिए हमें घर वापस आना है और अपना ध्यान रखना है ना, है ना बेटी। अभी आगे कौन मिलेगा पता है? गोरी, किट्टू। ये देखो, ये रही किट्टू और ये रहा गौरी। ये देखो, आ गए मेरे शेर। क्या हुआ, क्या हो गया, क्या हो गया? चेकिंग शुरू। मेरा बच्चा, मैनू विदा करो, मैनू विदा करो। गोरी, चलो डिनर टाइम हो गया बेटा, चलो घर चलेंगे। चलो चलो आओ, घर चलेंगे। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। गोरी, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। डरना नहीं है। हाँ, गोदी ले लूँ? अब आप बड़े हो गए हो बेटा, गोदी कैसे लेंगे बताओ। अब आप बड़े हो गए हो ना। खेलो किट्टू के साथ, खेलो किट्टू के साथ, खेली खेली कर लो, ठीक है।